हेलो गाइस, ये हमारी ट्रॉली जो बनी है ये रेलवे ट्रैक पे चलने वाली है और ये 5 टन ये उठा सकती है। और आपको दिखाएंगे, ये देखो ये फुल नच जाएगी। ये देखो ये फुल स्पीड में नचेगी। ये बताओ गाइस, ये ट्रॉली हमारा कैसा लगा? अच्छा लगा? बताएं कैसे लगा, कमेंट करके बताएं हमें कि कैसा लगा। थैंक यू। ऑल द बेस्ट। हमें प्यार करें और लाइक और सब्सक्राइब दोनों करें।